बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ाइफ़ के मुक़द्दस सिलसिले के साथ हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन किराम, हमारे यहाँ बाज़ मुरगन ग़ज़ाओं की वजह से और बाज़ ऐसी चीज़ें इस्तेमाल हम कर लेते हैं जिसमें बेएहतियाती होती है। बाज़ दफ़ा इंतहाई यानी आप ये कह लीजिए कि ऐसा खाना आपने खाया जिसमें नमकियात भी हैं, जिसमें बहुत सारी मुरगन चीज़ें हैं, और साथ ही आपने बहुत ठंडा पानी पी लिया तो उससे आपके बलगम रेशा बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर जाता है। तो ऐसा इंसान जिसको बलगम बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो उसके ख़ात्मे के लिए क्या किया जाए कि वो नमक के साथ छोटे छोटे कंकर ले ले और हर कंकर के ऊपर 7 बार आयतुल कुर्सी पढ़े और 7 दिन तक इस नमक को इस्तेमाल करे। परवरदिगार आलम ने चाहा तो इंशाअल्लाह बलगम से उसे निजात मिल जाएगी और आइंदा यकीनन वो अपनी ज़िंदगी में एहतियात भी करे। मज़ीद रहनुमाई के लिए स्क्रीन पर मौजूद फ़ोन नंबर के ज़रिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। बेहद शुक्रिया।